धरती का सबसे बड़ा जमीनी जानवर, लेकिन इसकी समझ और भावनाएं इंसानों जैसे। नंबर 1, हाथी दुनिया का सबसे बड़ा जमीनी जानवर है। नंबर 2, हाथी की सूंड बहुत काम की होती है। इससे वह पानी पीता, चीजें उठाता और सूंघता है। नंबर 3, हाथी की याददाश्त बहुत तेज होती है। यह कई सालों तक चीजें याद रख सकता है। नंबर 4, हाथी के कान बड़े होते हैं जो उसके शरीर को ठंडा रखने में मदद करते हैं। नंबर 5, हाथी बहुत समझदार और भावनात्मक जानवर होता है। यह अपने झुंड के साथ गहरा रिश्ता रखता है।